हेलो गाइस, वेलकम टू द टेकफुल। आज की वीडियो में बताने के वाला हूँ ये हादसा मेरे साथ हो रहा है। जैसा कि आप मेरी बाइक का पीछे वाला व्हील देख रहे हो, इसमें जो टायर है ये ट्यूब वाला टायर है और ये 2 दिन से मेरे साथ ऐसा हो रहा है कि इसमें हवा ऑटोमेटिकली खड़े खड़े निकलती है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मेरी बाइक डबल स्टैंड पे खड़ी है इस टाइम पे, और मेरे घर में डबल स्टैंड पे ही खड़ी रहती है। बट जब भी मैं इसको, कल भी मैंने हवा फुल करके खड़ी की थी इसको, नहीं सॉरी, परसों मैंने हवा फुल करके खड़ी करी थी। उस टाइम पे भी हवा निकल गई थी इसके व्हील पीछे वाले टायर की, खड़े खड़े मैंने चलाई भी नहीं और हवा निकल गई। और कल फिर दोबारा मैंने हवा भरी, मैं चला के लेके आया इसे। 10-15 किलोमीटर मैंने चलाया होगा कम से कम, उससे भी ज़्यादा ही चलाया होगा। और तब हवा नहीं गई थी, शाम तक भी हवा नहीं थी। बट अगर अब अभी सुबह उठ के देखा मैंने तो यहाँ पे इसकी हवा निकल चुकी है। और सेकंड बात ये है कि इसमें ना कोई पंचर है ना कुछ है। मैंने इसमें सारा चेक कर लिया है, मतलब वैसे मैंने बाहर से चेक कर लिया। ये देख सकते हो आप, ये टायर बिल्कुल खाली हो गया ये अपने आप। और इसमें देखो कैप भी है और कैप में कोई होल नहीं है, ठीक है। कैप बिल्कुल हुआ है और ये पूरी टाइट है कैप। ऐसा भी नहीं है कि यहाँ से लीक हो रहा हो, हवा यहाँ से लीक हो रही हो। हवा कहीं से लीक नहीं हो रही है, पर पता नहीं क्यों हवा यहाँ पे रुक नहीं रही है। तो हम इसको खोल के चेक करने वाले हैं। तो भाई जैसा कि आप देख रहे हो, ये मैंने व्हील खोल लिया है, एक्सेल भी निकाल दिया है। हमारा ये व्हील बाहर आ चुका है। ये है मेरे ब्रेक पैड। चलो इसी बहाने मैं अपने ब्रेक पैड भी थोड़ा साफ कर लूँगा। और ये बजाज के ओरिजिनल ब्रेक पैड डाले थे मैंने लास्ट टाइम। गाइस ये है हमारे टायर निकालने वाले टूल, तो हम इसका इस्तेमाल करके अब टायर खोलने वाले हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो, हमने ट्यूब निकाल दिया है। तो पहले हम टायर को चेक करेंगे। तो गाइस मैंने टायर चेक कर लिया है। टायर के अंदर ना कोई कील है ना कुछ है, तो टायर हमारा बिल्कुल सही है। तो अब हमें सिर्फ चेक करने को रहेगी ट्यूब। तो हम ट्यूब में पहले हवा भरेंगे और फिर इसे पानी से चेक करेंगे। वैसे मुझे लग नहीं रहा है। तो गाइस आई एम फाइंड द पंचर। मैंने नहीं फाइंड किया, ये मम्मी ने फाइंड करा है। तो ये मम्मी ने बिल्कुल सही फाइंड करा है पंचर, जो कि यहाँ पे है। ये यहाँ पे ये पंचर है और ये मुझे भी नहीं पता कैसे हुआ। ये शायद खड्डे गुड्डे में जाने की वजह से ट्यूब दब के पंचर हुआ है। तो हमने सिर्फ पानी में चेक कर लिया है। यार मुझे पर एक दो जगह और लग रहा है।
गाइस फटाफट झटाझट हमने पंचर अपना लगा लिया है, जैसा कि आप ये देख सकते हो। ये देखो, ये हमने यहाँ पे पंचर लगा लिया है। तो किसी को पंचर लगवाना होगा हमें कमेंट करें, हम नहीं लगाएंगे। तो गाइस हमने पंचर लगा लिया है सक्सेसफुल, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो गाइस हमने इसको फिट कर लिया है, तो ये कुछ ऐसा फिट हो गया और हमारा टायर भी अच्छे से सेट हो गया बिल्कुल, और ये बिल्कुल स्मूथ रनिंग कर रहा है और ब्रेक भी अच्छे से काम कर रही है प्रॉपर हमारी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, बाय बाय।